इफ यू आर लुकिंग फॉर ए वायरलेस ईयरफोन जिसमें आपको अच्छी बैटरी लाइफ चाहिए तो आप इस बोट के नेक बैंड के साथ में जा सकते हो। इसमें आपको सिंगल शॉट में 40 आवर्स की बैटरी लाइफ मिल जाएगी व्हिच इज़ एन अमेजिंग थिंग। अगर आप ऑनलाइन क्लासेस वगैरह लेते हो, आप मीटिंग्स वगैरह अटेंड करते हो, देन डेफिनिटली यू कैन गो फॉर इट। आपको पिन कमेंट में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। अब अगर इसके ड्रॉबैक्स की मैं बात करूँ तो आप एक म्यूजिक लवर हो तो आप हो सकता है इसको पसंद ना करो बिकॉज़ इसमें इतना अच्छा बेस आपको नहीं मिलेगा। इतनी अच्छी आपको म्यूज़िक के अंदर साउंड क्वालिटी नहीं मिलेगी जितनी आप एक्सपेक्ट कर रहे हो। तो अगर आप म्यूज़िक सुनने के पर्पज़ से, सॉन्ग्स वगैरह सुनने के पर्पज़ से नेकबैंड देख रहे हो, तो हो सकता है आप इससे सैटिस्फाई ना हो।